Khaya Junior College for supporting this program, sir. Thank you very much, sir. And I also thank all my friends who are sitting on the dais and who have yet to come, that they have tried the best and made this function program a success. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, sir. Now, there is sir, Manzoor Ahmed sir, Aleem sir, Jarad Ahmed sir, dear school leaders, dear teachers, and my dear students, good morning to everybody. Indeed, it is a beautiful morning, as after a period of the 18 months, Alhamdulillah, today again we are all gathered here. And today's gathering is exclusive for the students who are going to write SSC examination in the month of May or June 2020. Here we have a team of intellectuals, personalities who address you to give you the tips to write your first ever board examination. In the month of May and June, inshallah, you are going to face SSC. You just have 2 months from the today onwards. Still, you have time to gather your strength and get ready for the examination. This is the competitive era. The students who are able to compete themselves are the winner. Your competition is with 6 lakh students. Among the 6 lakh students throughout the Telangana state, you have shown your ability. You need to prove yourself that you are the best. You need to charge yourself to face this competition. We already lost precious 18 months during pandemic. Nothing was in anybody's hand. It was difficult phase through which everyone passed. Forget the past. What is present? It is in your hand. How you handle the present, reflect on your future. So don't waste the hard-earned money of your parents. Apart from all calamities, your parents are paying fees, sending you to school on time. So their effect should have pleasant endings. This year you are going to write only 6 papers. So study well, try to achieve good result. The speaker following me will explain you in detail about all the tips to face examination. But one thing I must say, be confident, be bold to your face challenges. If you are confident enough, you can score A+. Prepare your own timetable. Just say yourself, I am the best, I can do it. This is the most important thing all of you say always in the morning, while you are going to school. You must stand in the mirror and say yourself, I am the best, I can do it. All of you say it me, I am the best, I can do it. Zara zor se boliye bhai sa susre, I am the best, I am the best, I can do it. Yes, this is the spirit daily in India. We have to do it. Offer prayers on time. Do not speak any prayer and ask Allah for the strength. I wish the success all the students of the SSC 2020 batch. May Allah help you all to be good student and a better person. Wish you good luck. Thank you very much. Thank you very much, sir. Now I request Mr. Mohammed Mastan, the President of Confederation of Minority Institutions, to please welcome to the dais, Mr. Mohammed Mastan. And
words would always enshrine in the students' hearts. जिस जोश से अभी सर ने तकरीर की है, कहते हैं अपने हौसले बुलंद कर, मंजिले तेरे बहुत करीब है। फर्स्ट एसएससी स्टूडेंट्स, हौसले अपने हौसले बुलंद कर, मंजिले तेरे बहुत करीब है, बस आगे बढ़ता जा, ये मंजिल ही तेरा नसीब है। I am really privileged to have the pleasant task of welcoming the distinguished gathering for today's seminar on how to face SSC examinations. And on behalf of the All India Muslim Education Society and on my own behalf, I warmly and respectfully welcome today's guest of honor, Dr. Mohammad Anwarullah Saab, a renowned professor and a mathematician, to address the gathering, and inshallah he will provide tips on mathematics and to score high marks in your SSC examination. So please welcome Dr. Mohammad Anwarullah with great applause. Assalamu alaikum. So respected persons from the different schools, and the dais, the parents of the dais and students, I warmly welcome to this program, how to face SSC examinations. I don't want to take much time because basically I am professor and a dean, Department of Mechanical Engineering, from Lords Institute of Technology. I did my engineering from West Bengal and post graduation M.Tech from JNTUH campus and a PhD from Indian Institute of Sciences, Bangalore. It is a topmost eighth position in the world. It is more than, and the position of the Indian Institute of Sciences is more than IITs. Mathematics, I don't want to take much time. 99.9% students गलत, छोटे छोटे गलत कर देते। वो क्या गलत? ओवर कॉन्फिडेंस। मेरे को आता वहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल मैं उस्माना यूनिवर्सिटी का पेपर सेट करता हूँ, ऑपरेशन रिसर्च, फाइनल ईयर ऑफ मैकेनिकल स्टूडेंट्स एंड सीएससी कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग को, उन लोग को पेपर्स करेक्शन करने जाता मैं, देखता स्टूडेंट्स को आता। एज अ एग्जामिनर मैं एक ही देखता, स्टूडेंट कौन है मेरे को नहीं मालूम, इवन रोल नंबर भी नहीं दिखता हमारे को, रोल नंबर फाड़ देते, आंसर स्क्रिप्ट मेरे को भेजते एज अ प्रोफेसर को, चैम्बर को। तो मैं पेपर करेक्शन करने जाता, मेरे को क्या होना वो नहीं मिलता मटीरियल, स्टूडेंट्स को आता, उसको मालूम है। For example, take in your point of view, tan theta, sin theta by cos theta, or sin 2 theta. So, ये theta लिखना गलत लिख देता, theta because alphabetical words में लिखना रहने दो, कुछ भी रहने, वो examiner को neatness रहना, वो नहीं लिखता, है मेरे को मालूम है, पट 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 वो लिख देता। तो क्या हो रहा, out of 10 marks को, suppose take one question, 7 marks देते हैं हम, ऑटोमेटिकली 3 चले जाते हैं उसको, नेक्स्ट क्वेश्चन जाएंगे, आंसर लिखता क्वेश्चन नंबर नहीं डालता, उसको वैल्यूट नहीं करते हम, ऑटोमेटिक मार्क फेंक देते हैं रखे, तो वो 10 मार्क का चले जाते हैं उसको। इस तरह मार्क्स मार्क्स रिड्यूस होते आते, स्टूडेंट समझता अरे मैं पूरे लिख दिया डेफिनेटली मेरे को 90% गारंटी बोलता, आए थे 60 आते 50 आते उड़गा तो पेपर ही जुड़ जाएगा उसका, तो परेशान हो जाएगा। भी रिवैल्यूशन को लगा था, भी रिवैल्यूशन में देखे तो सेम पॉइंट है। तो स्टूडेंट्स मेन पॉइंट मार्क्स स्कोर करना, अब मैं मैथ्स के बारे में नहीं बताऊंगा, मार्क्स हमारे बचपन में टीचर्स बोलते था हमको, मार्क्स
छिनके लेना बोलते था टीचर्स कने से, छिलके लेना कैसा, एक क्वेश्चन दे दिया नीट ने, थर्ड क्वेश्चन आंसर लिख के उसका स्टेप से इवन ए प्लस बी होल स्क्वायर का फार्मूला रिलेटेड टू दैट क्वेश्चन वो भी लिखना। स्टूडेंट के पास आया मैं क्या मेरे को मालूम नहीं क्या, बोल को वो नहीं लिखता, मेरे को मालूम तुमको मालूम नहीं है वो होना मेरे, बिकॉज आई एम एग्जामिनर, वो होना मेरे को, तो वो लिखना आप। एक क्वेश्चन होते ही लाइन पेंसिल से अच्छा नीट होने मारो, नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरे को क्या होना वो दो, कचरा मत दो मेरे को, मैं मार्क्स नहीं देता हूँ कह दो, क्योंकि एक पेपर करेक्शन करे तो यूनिवर्सिटी वाले या नहीं तो बोर्ड ऑफ टेंथ या इंटरमीडिएट वाले पैसे देते हैं हमारे को, हमको क्या है बंडे लगा सामने रखता, पैसे पैसे दिखते रहते, तुम्हारा पेपर क्यों पढ़ूँ मैं, वाई शुड आई वेस्ट माय टाइम, मारते ही चले जाता जितने पेपर, फॉर एग्जाम्पल एक 50 रुपये डाल लो पेपर को, 100 पेपर मार, 1000 पेपर मार देता, 1000 × 50 रुपीस इतने पैसे आते मैं जेब में डाले चले जाता मैं। तो ये स्टूडेंट है ये जो ओवर कॉन्फिडेंस लिखता ना वो गया, ये गलत हो रहा। हर सब्जेक्ट नॉट ओनली इन मैथ्स, टेक ए फिजिक्स, डायग्राम डालता उसको नेम्स नहीं लगाता, उसको नेम्स लगाना यार, नहीं तो नेम्स डाल के 1 2 3 4 लेबल लगा वेयर 1 2 3 4 नेम्स देना, जितना तक हो सके नीट होने लिखना, कचरा नहीं लिखना, कचरा लिखा हम पढ़ने के टाइम नहीं रहता, हजारों स्टूडेंट्स लैक्स ऑफ स्टूडेंट्स है, लैक्स ऑफ पेपर्स रहते, लैक्स ऑफ मनी रहता मेरे सामने, तो वहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स गिर जाते, पेपर लिखता पीटीओ को नीचे नहीं लिखता, पीटीओ को तो मैं पलटा के देखता, नहीं देख नहीं कर देता, तो वहाँ पे स्टूडेंट्स से गलत करने पॉसिबिलिटी है। तो ये छोटे छोटे मिस्टेक्स आप थोड़े से कॉन्सेंट्रेशन करें, डेफिनेटली यू विल गेट 10 out of 10 marks। ये छोड़ नहीं करना, और एग्जामिनेशन जाने से पहले हाफ एन आवर पहले चले जाओ सेंटर को, टेंशन नहीं रहना, फ्री बैठ रहना, फ्री जाइए आराम से बैठो, जो आता वो पहले लिखो, कचरा नहीं लिखना, लिखता मार देता, लिखता मार देता, लिखता मार देता, फोर्थ क्वेश्चन नीट होने लिखता, ये फर्स्ट पेपर कब है तभी ये चले गया ऑटोमेटिक हो रहे, मेरे इंटरेस्ट चले जाता तो मार के चले जाते। तो इसलिए ब्रिलियंट स्टूडेंट्स का मार्क्स भी आज स्कूल्स में कॉलेजेस इवन इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ इंजीनियरिंग लेवल पे भी मार्क्स कमाने ये रहेंगे कम रीजन रहेगा। एंड अनदर वन, आप लोग तो एंड तो आगे, अब मैं मैथ्स के बारे में बोलने की जरूरत नहीं, जो कुछ भी करो जो कुछ भी लिखो आप एग्जामिनेशंस के प्रिपेयर होने के लिए अच्छा नीट होने लिखना चाहिए। और नेक्स्ट पॉइंट जो सब लोग बोले सो कैसा करना क्या है, कॉन्फिडेंस लेवल, एक कॉन्फिडेंस लेवल कैसा बढ़ता। रिसेंट एपी में आंध्र प्रदेश में एक छोटा सा गांव है, मैं वहां पे गया था, बिकॉज बेसिकली आई एम ए रिसर्च कैंडिडेट, आई एम ए रिसर्च पर्सन, सेंट्रल गवर्नमेंट के फंड्स रहते कॉलेजेस को देते, एक सेवेंथ क्लास स्टूडेंट फेल्ड कैंडिडेट, मैं उस मालूम कि उसके घर को गया था, क्या है इसका हिस्ट्री क्या है, उसको बर्कली यूनिवर्सिटी USA डॉक्टरेट अवार्ड दिया, उसको सेवेंथ फेल्ड छोड़ दिया पढ़ाई, पढ़ाई छोड़ दिया क्योंकि गरीब था, फादर फार्मर है, तो क्यों बर्कली यूनिवर्सिटी इज़ अ टॉप यूनिवर्सिटी इन USA अमेरिका, तो क्यों दे रहा सेवेंथ क्लास बेसिक क्वालिफिकेशन। 26 एक्सपेरिमेंट्स करा था, पढ़ी नहीं उसको कुछ मालूम, कॉन्फिडेंस से कर रहा काम। तो रिसेंटर मैं उससे पूछा तू क्या करा मियाँ तू, बोल तो एक ही बोला उनके फादर फार्मर है, जैसा फार्मर पूरा होते ही वो एरिया में एलिफेंट्स ज़्यादा, एलिफेंट्स आ रहे झाड़ी को ख़राब करके चले जा रहे, तो जाके पूछा कि एलिफेंट्स को कैसा रोकना, थोड़े थोड़े आइडियाज़ दिए, शेर को लेकर रखो शेर की आवाज़ से भाग जाता है, अब वो शेर कहाँ ले लेके आ सकता, दूसरा आइडियाज़ क्या है, सो हनीबीस अमीना फो शहद के कीड़े रहते ना मक्खी बोलते ना उसको, उसका साउंड को हाथ ही नहीं आता, वो
रिसीव कर लिया इन्फॉर्मेशन फ्रॉम अदर सोर्सेस, रिकॉर्ड करा, सीडीज लाया, आई मीन जंगल का कोन भी लगा दिया, वो साउंड को एक हाथी भी नहीं आया। ये कॉन्फिडेंस, ये रिसर्च पॉइंट बोलते हैं इसको, हम ये बढ़ना है। सो टेंथ एंड इंटरमीडिएट, दीज टू आर वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट बाउंड्रीज, बाउंड्री लेवल बोलते हैं हम इंजीनियरिंग में, बाउंड्रीज। 90 मालूम हो के नहीं मालूम हो के बच्चे निगलेक्ट कर देते पढ़ाई में, इंटरमीडिएट में जाते चलो भाई वो चैतन्य चले गए, नारायणा को ज्वाइन हो गए, फेंक देते एक 1.5 लाख रुपये फीस, हमें मैं ज्वाइन हो गया, मैं पढ़ लिया, अगेन एमसेट फेस कर देता, रैंक नहीं आता, चलो आउटस्कर्ट्स के कॉलेज है, थोड़े गलीस कॉलेज है, गंदे कॉलेज है, स्टाफ भी नहीं रहते, वहाँ ज्वाइन हुआ था, बैकलॉग्स, फेल्ड फर्स्ट ईयर बैकलॉग, सेकंड ईयर बैकलॉग्स। तो ये क्यों हो रहा बोले तो बेस यहाँ पे नहीं पड़ रहा, टेंथ क्लास का बेस ठीक से नहीं रहा। हम पेरेंट्स मीटिंग्स रखते इंजीनियरिंग में, हमें स्टूडेंट्स से कॉन्टैक्ट करते क्यों मैं यहाँ बोल के बोलते सर बेसिक नॉलेज नहीं है, बेसिस नहीं है, इसलिए हर भी एवरीथिंग हर भी पॉइंट ये करना है, क्योंकि कौन क्या बन सकता आप जनरेशन में नहीं मालूम, कौन IAS बन सकता, प्रोफेसर बन सकता, डॉक्टर भी बन सकता। रिसेंट एक 4-5 ईयर्स बैक शेख अंसारी अहमद फ्रॉम महाराष्ट्र, ही सेलेक्टेड एज IAS एट द एज ऑफ 21। उनके फादर ऑटो ड्राइवर, उनके इंटरव्यूज यूट्यूब पे मिलते, देखो आपको फादर को नहीं मालूम कि बेटा क्या नौकरी मिला, कहते उतने अनपढ़ के लोग, छोटे गरीब आए, मेहनत करा, हार्ड वर्क करा, प्लानिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, प्लान से पढ़ा, डिग्री कंप्लीट करा, ऑटोमेटिक फेस फर्स्ट अटेम्प्ट में IAS मार दिया। एक IAS बनना कोचिंग करना होता है नियरली 10,000 आवर्स पढ़ना, आप लोग 10,000 आवर्स बोले तो पर डे 10 to 15 आवर्स पढ़ना बोले तो टोटली 10,000 आवर्स नियरली 3 ईयर्स आता आपको, 3 ईयर्स आप प्रिपेयर हुए तो नेक्स्ट हैव टू गोल यूर रीच पॉइंट टॉप मोस्ट। पढ़ना वैसा पढ़ना होता है, लेकिन क्या कि डिग्री पढ़ लिए, बीटेक कर लिए, MBA कर लिए, नो, डोंट सेलेक्ट दिस वे, कॉन्सेंट्रेट ऑन यूर लाइफ, लाइफ इज इन अवर हैंड्स, अच्छा है बुरा है ऊपर वाला तो हाथ पर तो दे दिया हमारे को, वो करो। 10th से बेसिस से स्टार्ट करना, 10th के क्लासेस से नंबर ऑफ बुक्स पढ़ते रहना हमेशा, जो स्टूडेंट्स नंबर ऑफ बुक्स पढ़ते रहता कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता उसको, जिस दिन कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा डेफिनेटली ही कैन फेस एनी टाइप ऑफ कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन, बिकॉज नाउडेज कॉम्पिटेटिव इज मोर इन द मार्केट, क्योंकि प्लेसमेंट्स के लिए नंबर ऑफ कंपनीज हमारे कॉलेजेस को आते रहते, जैसे इन्फोसिस, एक्सेंचर कंपनीज एंड एक्सेट्रा, अरे वो क्या ही चाहता भाई, इतना परसेंटेज होना इतना होना साहब, मेरे को स्टूडेंट भेजो कमरे में, बोलते हम कमरा अरेंज कर सकते, इंटरव्यू सेलेक्ट करता, पैकेज बोल देता 10 लाख और 12 लाख पर एनम, आई मीन टू से दैट 1 लाख पर मंथ, हम 1 लाख PhD करे तो भी नहीं कमा सके हम, तनख्वाह नहीं, बहुत दिन लग गया हमारे को। आज का यंग जनरेशन 1 लाख रुपये आसान से कमा दे रहा, क्योंकि फाउंडेशन अच्छा है उसका। सो माई रिक्वेस्ट टू द ऑल द स्टूडेंट, कॉन्सेंट्रेट ऑन एजुकेशन एंड डोंट स्टॉप योर एजुकेशन। एंड नेक्स्ट पॉइंट, आज इंटरमीडिएट MCET के बाद JEE एग्जामिनेशंस रहेंगे आपको, फर्स्ट JEE एग्जामिनेशन, फर्स्ट कॉन्सेंट्रेशन IITs, IIITs, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेस, NITs एंड टॉप कॉलेजेस। आज हैदराबाद में 4 कॉलेजेस, ये पेरेंट्स को भी नहीं मालूम, बहुत लोगों को नहीं मालूम, 4 कॉलेजेस जस्ट लाइक CBIT, MGIT, वासवि कॉलेज, VNR विज्ञान ज्योति इंजीनियरिंग कॉलेज, ये कॉलेजेस JEE वालों को हैंडल हो गए, इन लोग JEE वाला इन लोग को अलाट कर देता सीट्स, JEE में रैंक आया तो थोड़ा बहुत अच्छा रैंक आया तो, कैस्ट फीलिंग नहीं, नो SC, नो ST, ओनली रैंक, उसमें सीट आया, यू बिलीव आर नॉट, 55 लाख पर्सन CBITC, MGITC सेलेक्ट हुआ एक स्टूडेंट। ये है लाइफ, ये ऐसे की लाइफ होना है आप पढ़ना बोलते हो, इंटरमीडिएट ठीक से रहना, MPC लेते आप, चलो कोसा भी लो आप,
चलो सीईसी लो, बीकॉम करो, एमबीए करो, आईएएम्स को जाओ, सब जाओ, कुछ भी करना है बेस 10th क्लास। यहाँ पे आप लोग इजी ले लेके फॉर टाइम पास के लिए 10 of 10 मार लिए, हाँ ओके मारो, कॉपी मारो, चिट्ठी रखो, कुछ भी करो मार लो, किस्मत अच्छी है, करेक्शन करने वाला भी ऐसे लोग भी आते हैं पेपर करेक्शन करने, उसके नॉलेज भी नहीं रहता, वो उसके हैंड में चला गया पेपर, चलो 10 out of 10 बड़ा मार देता। 2 साल से 10 out of 10 ही बैचेस को, क्या है, व्हाट इज देयर पोजीशन, मार्केट में कैसे जीते आप लोग? कॉन्सेप्ट इज ए वेरी इंपॉर्टेंट, कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंड करके करो। हर भी एक प्रॉब्लम कर रहे हैं आप, मैथ्स का प्रॉब्लम कर रहे हैं, फिजिक्स का प्रॉब्लम कर रहे हैं आप, उसका कॉन्सेप्ट क्या है, कैसा करना हमें, कैसा पढ़ना। फॉर एग्जाम्पल फिजिक्स प्रॉब्लम रहता, पूरा प्रॉब्लम कर देता, फॉर एग्जाम्पल एफ इज इक्वल टू एम ए, फोर्स इज इक्वल टू मास इंटू एक्सेलरेशन, सेकेंड लॉ ऑफ न्यूटन सेकेंड लॉ, मास दे देता, एक्सेलरेशन दे देता, पूरा फाइंड आउट कर देता, एफ इज इक्वल टू 10 बोल के आया था एग्जाम में डाल के, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ 10, वेदर इज रुपीज आर पाउंड्स, वेर इज द यूनिट्स, वेदर इज ए न्यूटन्स आर वट एवर इट इज, सेंटीमीटर सेंटीमीटर मीटर, ये यूनिट्स लिखना। जब तक भी फुल सॉल्यूशन मेरे को नहीं देते एज एग्जामिनर, मैं कभी मार्क्स नहीं देता मैं आपको। तो ये वीक पॉइंट में मैथ्स चले आने पॉसिबिलिटी है, आई मीन ऑफ मार्क्स कम होने पॉसिबिलिटी। ग्राफ है आप लोगों को, ग्राफ कैसा डालोगा, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस ले लो, कोऑर्डिनेट्स ठीक से रखना, आप पेंसिल यूज़ करो, नीट होने रहना। फॉर एग्जाम्पल टेक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री कोई भी डिस्टेंस फाइंड आउट करा बोला आपको, स्ट्राइट लाइन लिखो, टेक ए एंड बी, फॉर एग्जाम्पल कैरेक्टर द मिड पॉइंट, मिड पॉइंट फार्मूला लिखो, लेट एम इज इक्वल टू मिड पॉइंट ऑफ द पॉइंट, लेट ए 2 3 बी आर गिवेन पॉइंट्स, आर गिवेन कोऑर्डिनेट्स, ऐसा स्टेप बाय स्टेप स्टेप बाय स्टेप। जैसा हम कभी पार्टी को जा रहे हैं तो पोर्टल लगा के इतर मार के जाते ना, इस तरह एग्जामिनेशन भी नीट होने पोर्टल लगाना, ये सीखो, ये सीख के मार्क्स गैदर कर अच्छा स्कोर कर लेना। ड्राई होने लिखे आप लोग ड्राई हो जाते, कचरा लिखे ड्राई हो जाते, क्या चाहिए करेक्ट सोल्यूशन, कितने पेपर लिखे बोल के नहीं। लास्ट 4 ईयर्स बैक मैं उस्मान यूनिवर्सिटी पेपर करेक्शन करने गया था, एक पेपर मैं पेपर करेक्शन करने, स्टूडेंट क्या लिखा अच्छा नीट होने पढ़ता मैं, हो सकता कि हमारे से वो अच्छा लिखा है, मैं पॉइंट नोट कर लेके आता, मेरी हैबिट है। बेरिंग्स रहते हैं आपको, साइकिल्स पे यूज़ करते बेरिंग, इनर डायामीटर एंड आउटर डायामीटर रहता, देखे रहते आप है। सो ये डिस्टेंस को नीचे का डिस्टेंस एंड टॉप मिडिल पॉइंट को एडेंडम एंड डिडेंडम बोलते, वो सर्किल को पिच बोलते, पिच पिच सर्किल बोलते। ऐसा 8th क्वेश्चन राइट और एक्सप्लेन द फॉलोइंग, 4 बिटा दिया, 10 मार्क्स दिया, उसमें पिच बोल के दिया 1 बिट, एक स्टूडेंट 1 पेज लिख दिया, मैं परेशान होकर देखा, अम्मा ये कैसा लिखा रहे, क्या लिखा है ये बोल के। पिच इट इज द डिस्टेंस बिटवीन addendum to dedendum is called as a pitch or pitch circle, only 1 line or 1.5 line, 1 पेज लिखा हो, मैं पढ़ना शुरू करा क्या लिखा है, क्या क्रिकेट पिच के बारे में लिख दिया हो, द लेंथ ऑफ द क्रिकेट विड्थ ऑफ द क्रिकेट बोल के कहते पिच है तो हम पागला है क्या, ऐसा मत लिखो, जो है वो लिखो, जो मैथ्स है वो करो, हर भी लिखो, कितने पेजेस लिखे बोल के नहीं, कितना मटेरियल मैटर है अंदर, दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट। वो इंपॉर्टेंट पॉइंट को माइंड में रहते पर लिखना, हर स्टेप भी, हर मैथमेटिक्स, हर फार्मूला, ट्रिग्नोमेट्री ले लो, लॉगरिथम्स ले लो, लॉग एक्स बोलता रॉन्ग, लॉग एक्स बेसी आर बेस लिखना, बेस 10, वो नहीं लिखते आप, वहाँ पे राउंड अप कर देते हम, ऐसे चले जाते, लॉग ए बेस बी, लॉग ए बाई लॉग बी, ऐसे हर फार्मूला, हर फार्मूला। बेसिकली मैं मैथ्स का प्रोफेसर नहीं, मैं बेसिकली आई एम प्रोफेसर इन डिपार्टमेंट ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ओके, थर्मोडायनमिक्स बोलते, थर्मल इंजीनियरिंग, एरोडायनमिक सिस्टम स्पेशलाइजेशन है मेरा, तो अब्दुल कलाम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उनका सब्जेक्ट है मेरा, उन पे नियरली 20 इंटरनेशनल जर्नल्स वर्ल्ड वाइड सबमिट करा मैं, वो इसलिए मैथ्स बोलते। एंड अनदर वन इन माई PhD नियरली 36 फार्मूलास आई इन्वेंटेड, 36 फार्मूलास डिफरेंट इन एरियाज, इसलिए मैथमेटिक्स बोले तो मैथ्स
जो स्टूडेंट को मैथ्स नहीं आया पढ़ना वेस्ट, क्योंकि मैथ्स हर सब्जेक्ट में से लिंकअप रहता, फिजिक्स ले लो लिंकअप, केमिस्ट्री ले लो लिंकअप, एवरीथिंग इज ए लिंक। तो मैथमेटिक्स को आप इजी ले लेके इंटरेस्ट नहीं बता के हाँ चल तो चलता ले भाई क्या टाइम पास, हाँ 60 आ गए 70 आ गए बस, हाँ बस चलो भाई इंटर को निकल गए डिग्री निकल गए, बात क्या करते, क्या है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है नथिंग। आजकल एक ना टाइम पे हमारे मुसलमान बोलो तो आज खुंदल कर रख देते हैं मार्केट में, जीना है आगे आना है नॉलेज, ये रहा दिस इज अ करेक्ट वेपन, ये वेपन को डेवलप करो आप। ओके चांद एक एक पॉइंट बोल के ख़त्म कर देता हूँ, चंद्रयान 2 रीसेंट होने DRDL और सेंट्रल गवर्नमेंट हमारे यूज़ कर रहा था, व्हाट आर दी क्यों यूज़ कर, क्यों इतने करोड़ों रुपए रख के हमारे यूज़ कर रहे चंद्रयान, व्हाट इज़ द मेन पर्पस ऑफ द चंद्रयान 2, ये चंद्रयान 2 के वजह से फ़ायदे क्या है ये सीखना है आप लोग। ये क्या है बोले तो मून पे, अर्थ पे मून पे रिसर्च चल रहा, हीलियम 3 एंड ए सैंड दो भी मिक्स होके वहाँ पे मिल रहा मटेरियल, ये साइंटिस्ट फाइंड आउट करे, ये 600 डिग्रीस सेंटीग्रेड दिए तो वो हीलियम 3 गैसेस आर सेपरेटेड फ्रॉम द सैंड। जो कंट्री वाला वो हीलियम 3 को ले ले का लिया, यू बिलीव आर नॉट 10,000 ईयर्स तक इलेक्ट्रिसिटी फ्री होने दे सकते। आज इलेक्ट्रिसिटी होना वाटर विंड एनर्जी सोलर सिस्टम एनर्जी डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनर्जीज आर देयर, ये कॉन्सेप्टेबल पॉइंट सीखना आप लोग, डिफरेंट टाइप्स ऑफ बुक्स टेंथ होती ही, डोंट वेस्ट योर टाइम, प्लीज रीड द साइंस बुक्स एंड डिफरेंट, बेटर टू गो टू डिफरेंट आई मीन ऑफ बिग लाइब्रेरीज आर यूट्यूब नेट ऐसे के बुक्स पढ़ो, नॉलेज डेवलप करो, ये नॉलेज आपको सामने ले जाकर बिठा देता। ओके थैंक यू वेरी मच एंड मे गॉड ब्लेस यू ऑल फॉर योर वैल्युएबल टिप्स एंड सजेशंस टू आवर स्टूडेंट्स। नाउ आई इनवाइट मिस्टर ताहिर फराज सर टू इंट्रोड्यूस आवर गेस्ट स्पीकर मिस्टर बरकतुल्ला खान सर। Personally, I am very thankful to the management of All India Muslim Education Society, Telangana and Andhra, for organizing such a wonderful session today for the benefit of the HSC students in collaboration with Hayat Junior College. And a special thank to Farooq Bhai, Manzoor Bhai, Mastan Bhai, and Khalil Saab, Tahsin Saab, and all the team members who are in the present. Today is a special moment for us, all of us. We have a trainer with almost bank of knowledge and ample of experience, been to several parts of the world where delivered talks to the management students and job seekers, youth, motivated and placed hundreds and thousands of students. He's not from Hyderabad, but basically he's a Chennai guy. But very recently, after returning from US, he migrated to Hyderabad, and we wish him to be here because we need such people over here, sir. अरे तीन दिन कबल आपने सुना होगा जो नूरी शाह साहब के साहबजादे मोहम्मद खाजी साहब का जो सानहा इंतकाल हुआ, तो उसी दिन मैं कॉल किया था बरकतुल्ला साहब को, सर ये तो सिचुएशन ही है आपसे बात करने का क्योंकि आपके जो मामू साहब का इंतकाल हुआ है, एक्चुअली MES एक प्रोग्राम प्लान करी है, आपको आना है और मुखातिब करना है। तो विदाउट एनी सेकेंड थाट ही हैज़ एग्रीड टू आवर प्रपोजल इन स्पाइट ऑफ हिज वो सिचुएशन था। एंड और कल की बात कर रहा हूँ, ही वॉज एडमिटेड इन हॉस्पिटल, 103 उनको बुखार था। अब दूसरे बोलते भाई तायर भाई मैं कई को आऊँ साहब 103 बुखार है, लेकिन वो बहाना नहीं बना। माशाल्लाह आप तमाम की दुआ और हमारी दुआ से आज वो हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है। बहुत ही कम स्पीकर्स को मैं देखा हूँ जो 25 साल की स्पैन में बरकतुल्ला का एक अलग स्टाइल है, ही पुट सम इनडेलिबल इम्प्रेशन ऑन मी एंड एवरीबडी। सो विदाउट टेकिंग मच एंड मोर टाइम, बिकॉज वी हैव 2-3 मोर स्पीकर्स विद अस,
तो आई विल रिक्वेस्ट टुडे स्पीकर्स मिस्टर बरकतुल्लाह खान साहब इंग्लिश ट्रेनर है, बहुत बड़े बड़े हस्तियों के द्वारा इन्होंने ट्रेन किए गए, बहुत बड़ा सफ़ा है इसलिए मैं 5 मिनट तो उसी में गुजर जाएंगे इसलिए मैं नहीं पढ़ना चाह रहा हूँ। एंड विदाउट टेकिंग मच एंड मोर टाइम आई विल इन्वाइट हिम विद अ ब्यूटिफुल कपलेट ऑफ अल्लामा इकबाल। नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपने कुश्ते वीरा से, नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपने कुश्ते वीरा से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है साखी। अब आपके लिए भी एक शेर अर्ज कर दूं, क्योंकि 10th क्लास एक क्रॉस रोड पर आ गए, इसके बाद में एक नया मोड़ आप लेने वाले हैं, तो क्वार्टर लाइफ में आ गए आप, तो इसके लिए एक बहुत ही उम्दा शेर है। ज़िंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, ज़िंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, ज़िंदगी का असली इम्तिहान अभी बाकी है, अभी तो नापा है मुट्ठी भर ज़मीन हमने, अभी तो नापी है मुट्ठी भर ज़मीन हमने, सारा आसमान बाकी है, सारा आसमान बाकी है। ओवर टू बरकतुल्लाह खान। ऑल नाश्ता करके आए नहीं है तो आवाज़ नहीं आ रहा। आई रिपीट अगेन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल। गर्ल्स की आवाज़ आ रही, बॉयज़ का नहीं आ रहा। ओके ग्रेट, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, वेलकम एंड दिस इज़ माय प्राउड प्रिविलेज टू बी हियर। आई रियली थैंक फॉर ताहिर फराज साहब एंड ऑल इंडिया मुस्लिम एजुकेशनल सोसाइटी फॉर इनवाइटिंग मी हियर ऑन दिस ऑस्पिशियस ओकेशन। ये एक प्लेटफॉर्म है और यू पीपल आर वेरी लकी दैट यू आर गेटिंग ए सेशन ऑन ए सेमिनार ऑन How to prepare ahead of your 10th board exams. पहला कंडीशन ये है कि माइंडसेट साफ होना ज़रूरी है, सोच में क्लैरिटी होना ज़रूरी है। जैसे साहब बोले, यस आई एम बॉर्न इन चेन्नई ब्रॉड अप इन मुंबई सेटल इन हैदराबाद। माई बैकग्राउंड, बॉर्न इन चेन्नई ब्रॉड अप इन मुंबई सेटल इन हैदराबाद। I am very proud to say that I am a student of Dr. APJ Abdul Kalam sir. I have total 23 years of professional experience in training and development, more than 17 years. I was associated with multinational companies like Wipro, Accenture, Dell International, Texas, USA. उसके बाद रॉयल बैंक ऑफ स्कॉटलैंड दुबई एज ए ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट मैनेजर, द ओनली पर्सन रेस्पॉन्सिबल टू स्केड्यूल एंड ट्रेन 2,200 एम्प्लॉइज। ITA इंटरनेशनल ट्रेनर्स एकेडमी फ्लोरिडा USA सर्टिफाइड मास्टर ट्रेनर हूँ। वर्ल्ड में 45 मास्टर ट्रेनर्स, एशिया में 24, इंडिया में 10। आई एम द नेशनल टॉपर एंड द फर्स्ट मुस्लिम विद 1,070 पॉइंट्स आउट ऑफ 1,200 पॉइंट्स। अब आप बोल रहे होंगे, नहीं वो जरूरत नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, अभी आप बोल रहे होंगे व्हाट द हेल इज डूइंग हियर, सर ये क्या कर रहे हैं आप, यहाँ क्या कर रहे हैं आप। आज मैं जो कुछ भी हूं मेरे वालिद साहब की बदौलत हूं। जैसे साहब बोले, यस मेरी निस्बत का कमाल है मैं हैदराबाद में हूं, नहीं तो मैं यहां नहीं रहता। और वालिद साहब की एक आखिरी ख्वाहिश थी कि बेटा कम बैक टू हैदराबाद, डू समथिंग ग्रेट एंड ब्रिंग रेवोल्यूशन इन एजुकेशन सेक्टर एंड अपलिफ्ट अवर ओल्ड सिटी सोसाइटी। ओल्ड सिटी, मैं एक बात बोलूं आपको, जितना टैलेंट ओल्ड सिटी में है न्यू सिटी में नहीं है। उसके लिए क्या जरूरी है, माइंडसेट। बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ APJ अब्दुल कलाम सर, उनका एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, समझ गए तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, नहीं समझे तो कोई बात नहीं मैं समझाऊंगा, ठीक है। तो सर एक सेशन में एक सेमिनार दे रहे थे, एक ऑडिटोरियम में पूरे स्कॉलर्स थे वहां पे, तो एक स्कॉलर हाथ उठा के पूछे, सर आई हैव ए क्वेश्चन। किसको पूछे, डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम सर को। और सवाल यह था कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन ए रेलवे स्टेशन मास्टर एंड ए स्कूल मास्टर।
आपके जैसा सब साइलेंट हो गए थे वहां पे. डिफरेंस बिटवीन बताइए रेलवे स्टेशन मास्टर और स्कूल मास्टर में. और इतना बेहतरीन जवाब दिए सर कि उसकी बोलती बंद हो गई. सर बोले रेलवे स्टेशन मास्टर माइंड्स द ट्रेन, स्कूल मास्टर ट्रेन्स द माइंड. माय डियर चिल्ड्रन एब्सोल्युटली राइट. रियलिटी है, हकीकत है. व्हाट टू हैव द क्लियर माइंडसेट, टू हैव द फोकस्ड माइंडसेट, टू हैव द डिसिप्लिन माइंडसेट. क्या है हमारे पास आज के बच्चों में? आप खास आप लोगों की जो 10th एग्जाम बोर्ड लिखने जा रहे हैं, आप माइंडसेट में क्या है मालूम? अल्लाह 10 का एग्जाम हमारा क्या करेंगे कि आज तक तो कुछ भी नहीं पढ़े. अब कौन सी भी आके जादू करे तो अच्छा रहता हो, या कोई भी आके पढ़ के फूक दे तो अच्छा रहता हो. ये पढ़ के फूकने की बात ना करो. आपका माइंडसेट, बिकॉज इट्स ऑल यू, आपको डिसाइड करना है. पास्ट इज पास्ट. आज आपका सुनहरा मौका है. थैंक कीजिए ये टीम को जो बैठे हैं यहां पे, आपको ये प्लेटफॉर्म में ये सेशन दे रहे हैं. आज आप डिसाइड कर सकते हैं. यू कैनॉट गो बैक एंड करेक्ट द पास्ट. टुडे टेक ए डिसीजन एंड पुट इन टू प्रैक्टिस द हार्ड वर्क. सर बोले अभी अनुरल्ला साहब 10,000 घंटे, फॉरगेट इट, भूल जाओ. हमारे बच्चे नहीं करते. इसके लिए हमारे बच्चे बहुत कम हैं जो यूपीएससी में जा रहे हैं. फिर सर एक बात बोले, मटेरियल होना. कुछ भी लिखो यार, मटेरियल लिखो, स्कोर मिल जाता. भाई मटेरियल लिखने के लिए यहां कुछ होना ना. हमारे बच्चों को मटेरियल ही प्रॉब्लम है ना सर. मटेरियल लिखने के लिए यहां होना जरूरी है. एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, किसी को बुलाऊंगा आपके सेल्फ इंट्रोडक्शन दे बोलता हूं. कितना टाइम देंगे आप सेल्फ इंट्रोडक्शन? हार्डली 20 सेकेंड्स. ट्रस्ट माई वर्ड्स, हार्डली 20 सेकेंड्स. आपके बारे में, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एनीवन एल्स. If you cannot introduce yourself for 2-3 minutes, forget it. I believe that you cannot explain any concept, any process. It's impossible. अब ये मत बोला I am possible sir, impossible है. बातें छोड़ दो आप. Impossible, I am possible तभी होता जब आप में वो discipline और commitment है. अब बात आऊँ mindset पे. सबसे बड़ी बीमारी जो है, we are into fixed mindset. You need to come out of that and have a positive growth mindset. हमारे बच्चों में comfort zone की बीमारी है. Comfort zone से नहीं निकलते हम. We don't write, we don't read. नहीं, हाथ दर्द होते लिखे तो. किताब ठाके पढ़ते ही नींद आती. कुछ ऐसा नुस्खा बोलो सर, हम प्रैक्टिस करें. मैं आपको ऐसा टेक्निक दूंगा इंशाल्लाह. ये मेरा चैलेंज है, प्रॉमिस है. इफ यू प्रैक्टिस, ट्रस्ट मी माय डियर चिल्ड्रन, यू कैन स्कोर मिनिमम 70-80% इन ऑल दी सब्जेक्ट. आर यू रेडी? जरूरी है? आप लोग प्रैक्टिस करेंगे? वादा करो. इंशाल्लाह. हैदराबाद का इंशाल्लाह नहीं. ओके, सो नाउ वेरी इंपॉर्टेंटली, किसके पास नोटपैड और पेन है? माय डियर चिल्ड्रन याद रखो ये बात. कहीं भी कोई भी सेशन हो, इट्स अ हैबिट, वेरी गुड हैबिट, यू नीड हैव ए नोट पैड एंड पेन हैंडी. ओके, अच्छा कितने लोग को सर मैं टाइम ले सकता हूं ना? नहीं, अल्लाह अकबर. नहीं, पहले जरा पूछ लेना, जरूरी है. ओके, कितने लोगों को मालूम है व्हाट इज माइंड मैपिंग? व्हाट इज माइंड मैपिंग? What is mind mapping? Okay, founder of mind mapping. Not Barkatullah Khan, hello. Bekar mein mera naam badla lo. Who is founder of mind mapping? Finder of mind mapping is Tony Buzan. Hamare Buzan apa nahi hai. Tony Buzan. B-U-Z-A-N. Please make a note. Tony Buzan is the founder of mind mapping technique. You know what? Mind mapping is a simple and the best international tool technique which will improve an individual's memory power, help an individual to initiate a talk, a discussion or a presentation. Behtareen technique hai. Wo kyun itna impact hota hai wo? Kab start hua ye technique? Main aapko personal experience bata raha hu.
जब मैं यूएई में था विद अबू धाबी एजुकेशन काउंसिल, आई वॉज ए मास्टर ट्रेनर फॉर 100 स्कूल्स ऑफ अमेरिकन एजुकेशन रीचिंग आउट करिकुलम, आईबी करिकुलम, आईजीसीएसई करिकुलम, सीबीएसई करिकुलम स्कूल्स। मेरे नीचे 20 ट्रेनर्स थे। तो अबू धाबी एजुकेशन बोर्ड हमारे को 500 बच्चे दिए, बोले आपके पास 3 महीना टाइम है, आप क्या करते नहीं मालूम, 500 बच्चों को 10th में अच्छा स्कोर आना है। वो 500 बच्चे कौन है मालूम? हाईली इंटेलिजेंट, अनस्टॉपेबल, समझ गए होंगे आप, राइट? तो 500 ऐसे बच्चे। मैं बोला कोई बात नहीं, 3 महीना टाइम है, नो इश्यूज, आई विल हैंडल दिस, आई विल टेक इट एज अ चैलेंज। और मेरे नीचे 20 ट्रेनर थे, मैं उनको एक ही बात बोला, आप लोग सिर्फ वही करेंगे जो मैं बताऊंगा, और सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट पे काम करना है। वी स्टार्टेड वर्किंग ओनली ऑन माइंडसेट, माइंडसेट ऑन एवरी सब्जेक्ट, माइंड मैपिंग ऑन एवरी सब्जेक्ट, माइंड मैपिंग ऑन एवरी चैप्टर, माइंड मैपिंग ऑन एवरी कॉन्टेंट, माइंड मैपिंग ऑन एवरी सिंगल की पॉइंट। ये क्यों इतना इंपैक्ट होता है, अब मैं समझाता हूं, गौर से सुनो। हमारे बच्चियां शॉपिंग को गए तो कैसा रहता? फॉर एग्जाम्पल, बच्चियां शॉपिंग को जा रहे हैं, अब एक बहुत अच्छा मिरर के पीछे लाल फ्रॉक में गोल्डन डायमंड से अब ऐसा चल के जा रहे, एक देखती है सब बच्ची, फिर अल्लाह देखो देखो, यस और नो? बॉयस आप लोग क्या करे थे? बाइक, बाइक मिला तो बस, यस और नो? अब दो बॉयज वॉकिंग कर रहे हैं, एक लाल हायाबुसा बाइक रूम बोल के निकली, अब एक बच्चा ऐसा देखा, अरे देख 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 जल्दी देख, यस और नो? अब आता हूं आपके पॉइंट पे, आपके स्कूल टीचर्स चाहे वो साइंस हो या सोशल स्टडीज हो, आपको बोलते हे चार्ट लगे लगा, चार्ट ड्राइंग चार्ट लाके लगाओ दीवार पे लगाओ, बोलते नहीं बोलते? यस और नो? आज तक टाइम पास हो गया चार्ट, अरे कौन करता है, ये बाजू वाले से करा लो या बहन भाई से करा लो, हम लोग खुद नहीं करे, क्योंकि हमार को उसका वैल्यू नहीं समझाया। चार्ज क्यों लगाओ बोले? अब आपको बोलता हूं इसका हिडन फॉर्मूला, इट्स कॉन्शियस माइंड एंड सबकॉन्शियस माइंड। हेलो, आई रिपीट, इट्स कॉन्शियस माइंड एंड सबकॉन्शियस माइंड, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट अनकॉन्शियस माइंड, ओके? लाइव जो भी आप सुनते हैं, लाइव जो आपसे बात हो रही है, इट स्टिक्स योर, इट हिट्स योर कॉन्शियस माइंड। फॉर एग्जाम्पल, आज के सेशन की बात, जब आप घर में वापस जाएंगे, आपके पेरेंट्स को आप मिलेंगे, बोलेंगे आज हमारे को एक टेक्निक मिला, कोई बरकतुल्ला खान सर आए थे, हमारे को टेक्निक दिए माइंड मैपिंग। जो भी आप अपने दिमाग से रिकलेक्ट करके अपने पेरेंट्स को बयान करेंगे, दैट कम्स फ्रॉम योर सबकॉन्शियस माइंड। एम आई क्लियर टू ऑल? Am I clear to all? That means conscious mind is live, the processor. Subconscious mind is your storage. अब आता हूं मैं, अनुरला साहब जो बोले वही एग्जाम्पल देता हूं। सर क्या बोले? यहां मेटीरियल होना, मेटीरियल वहां लिखो। कब लिखेंगे आप मेटीरियल? पेजेस टू पेजेस, हाउ यू फिल इट अप, बिकॉज ओनली कंडीशन इज यू शुड हैव हियर, यस और नो? सो माइंड मैपिंग ये टेक्निक है। अब माइंड मैप कैसा करेंगे आप? अब जैसे फराज साहब बोले इन्हों हैदराबाद नहीं है, लेकिन मैं बोलता हूँ मैं पक्का हैदराबादी हूँ। आपको मैं बोलता हूँ हैदराबाद क्या है। अब मैं माइंड मैपिंग हैदराबाद करा, उसको एक A4 साइज पेपर में मिडिल में हैदराबाद लिखा, उसको क्लाउड बनाया, उसके बाद मैं एक एक पॉइंट्स लिखा, कैपिटल सिटी, तेलुगु लोकल डायलेक्ट, फेमस फॉर फूड, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स, फेमस फॉर टूरिस्ट डेस्टिनेशंस, एजुकेशन सेक्टर, इकोनॉमी, सिटी, एयरपोर्ट, राइट? पूरा एक एक की पॉइंट्स बना के, आफ्टर मेकिंग की पॉइंट्स ऑन माइंड मैपिंग ऑन ए चार्ट, व्हाट यू नो इज यू स्टार्ट गोइंग इन डीप ऑफ एवरी की पॉइंट, दैट मीन्स यू आर गोइंग इन डेप्थ ऑफ एवरी की पॉइंट। फॉर एग्जाम्पल, अब सुनो मेरी बात, हैदराबाद वॉज द कैपिटल ऑफ आंध्र प्रदेश, ड्यू टू सम पोलिटिकल सिनेरियो द स्टेट गॉट बाइफर्केटेड इनटू टू, तेलंगाना एंड हैदराबाद, तेलंगाना एंड आंध्रा, एज हैदराबाद फॉल्स अंडर द ज्यूरिसडिक्शन ऑफ न्यूली फॉर्म स्टेट तेलंगाना, इज द कैपिटल सिटी ऑफ तेलंगाना, तेलुगु इज द लोकल डायलेक्ट एंड ऑल्सो उर्दू, बिकॉज मेजोरिटी ऑफ मुस्लिम पॉपुलेशन स्पीक्स उर्दू, हैदराबाद इज फेमस फॉर फूड, बिरयानी,
ईरानी चाय, उस्मानिया बिस्किट एंड ए वेरी फेमस डिश कॉल हलीम विच इज़ प्रिपेयर्ड इन द मंथ ऑफ रमदान. हैदराबाद इज़ फेमस फॉर हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स लाइक चारमीनार, गोलकुंडा फोर्ट, फलकनुमा पैलेस, मक्का मस्जिद, सालार जंग म्यूजियम. हैदराबाद ऑल्सो नोन फॉर इज ब्यूटिफुल डेस्टिनेशन, टूरिस्ट फेमस डेस्टिनेशन लाइक वेरी इंपॉर्टेंटली रामोजी फिल्म सिटी विच अट्रैक्ट टूरिस्ट फ्रॉम वर्ल्ड वाइड. ऐसा और चलते रहता. इंटरनेशनल एयरपोर्ट, राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट विच इज़ कंस्ट्रक्टेड ऑन द आउटस्कर्ट्स ऑफ हैदराबाद टू बैंगलोर, हाईवे हैदराबाद टू बैंगलोर एट शमशाबाद इज द सेकेंड लार्जेस्ट इन एशिया. हाईटेक सिटी विच वेयर देर आर ऑलमोस्ट 285 मल्टीनेशनल कंपनीज गिविंग एम्प्लॉयमेंट फॉर 20 लाख यूथ आर द बैकबोन फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ हैदराबाद. क्यों बोलता हूँ मैं ये सब? देखिए आप खड़के बयान कर सकते एक टॉपिक के ऊपर आप फॉर आवर्स इफ यू डू माइंड मैपिंग. दैट इज द सीक्रेट ऑफ माइंड मैपिंग. समझ में आया? या सर आप अच्छा बात करें सर, लेकिन कुछ समझ में नहीं आया. हाँ बच्चों, समझ में आया नहीं आया? आया नहीं आया? अच्छा तो बोलो क्या है. माइक होना, माइक होना कहते हुशार बच्चे. क्या है माइंड मैपिंग? समझ में आया? अब बोलता हूँ आपको. जैसे कि फॉर एग्जांपल सर बोले मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स बहुत बच्चों को टफ होता, उसको क्या करेंगे माइंड मैप? आप माइंड मैपिंग क्या करेंगे आप? एवरी चैप्टर करेंगे आप, चैप्टर लिखेंगे. ओके अरे एक काम करो, सब्जेक्ट लिखेंगे. सब्जेक्ट लिखे बाद चैप्टर वन चैप्टर टू नहीं लिखना है. नेम ऑफ द चैप्टर, चैप्टर वन का नाम लिखना है, चैप्टर टू का नाम लिखना है. वैसे पूरे चैप्टर्स को आप माइंड मैप बनाओ, उसको हटाओ, उसके बाद चैप्टर वन फिर लिखो, चैप्टर वन का नाम लिखो, उसको क्लाउड बनाओ. चैप्टर वन में जो की कंटेंट होते हैं, यस और नो, कंटेंट है ना हर चैप्टर में कंटेंट, तो कंटेंट का नाम लिखना. कंटेंट 1, 2, 3, 4, 5 10 कंटेंट का नाम आ गया. उसके बाद क्या करो आप, पहला कंटेंट का फिर निकालो, क्लाउड बनाओ. उसके बाद अंदर जाके आप की पॉइंट्स, एक एक कंटेंट का 10 की पॉइंट्स मिनिमम. नाउ ट्रस्ट मी माय डियर चिल्ड्रन, यू कैनॉट इमेजिन दैट यू आर कमिंग आउट विथ माइंड मैपिंग ऑन एवरी चैप्टर, एवरी कॉन्टेंट, ईच कॉन्टेंट विथ 10 की पॉइंट्स. ट्रस्ट मी दैट की पॉइंट्स इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इट विल स्टिक ऑन योर माइंड सो दैट यू कैन राइट ऑन योर ओन वर्ड्स, एक्सप्लेन द की पॉइंट्स ऑन योर ओन वर्ड्स इन एग्जामिनेशन. क्लियर? यस और नो? यस और नो? यस और नो? ठीक है, वेरी गुड. आवाज थोड़ा ज्यादा हो गया. ओके गुड. नाउ माइंड मैपिंग हो गया, टोनी बुजान दे दिया मैं आपको. यूट्यूब में माइंड मैपिंग वीडियोस है, वो अभी नहीं फॉलो करना है, बाद में फॉलो करना है, क्योंकि दैट इज हाई लेवल ऑफ माइंड मैपिंग विद कलरफुल कॉम्बिनेशन एंड कर्व्स. ये मैं क्यों बोल रहा हूं, अब आपको नीचे खुलासा बॉटम लाइन बोलता हूं. माइंड मैपिंग क्यों इतना इंपैक्ट है, कॉन्शियस सबकॉन्शियस माइंड क्यों इतना इंपैक्ट है? बिकॉज अल्लाह ताला का डिफॉल्ट सेटिंग है हमारा ब्रेन. एवरी ह्यूमन माइंड इज अट्रैक्टेड टुवर्ड्स ए पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन और ए कलरफुल कॉम्बिनेशन. समझ में आया? ये इंसान की फितरत है. कभी गौर करें आप, कोई भी चीज आपको अट्रैक्ट होती है, आपका ऑटोमेटिक आपका हेड टर्न होता, होता नहीं होता? अट्रैक्ट होते नहीं होते? तो ये उसका सीक्रेट फॉर्मूला है, खुदा की देन है. वी आर अट्रैक्टेड टुवर्ड्स ए पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन. अच्छा पिक्चर हो या अच्छे कलर्स हो, ह्यूमन ब्रेन, ह्यूमन माइंड्स आर अट्रैक्टेड. यू नो व्हाट, इट आल्सो स्टिक्स इन योर माइंड वेरी इजीली. इसके लिए मैं आपको माइंड मैपिंग करो बोला. करेंगे आप? गूगल सर्च में करो, यूट्यूब में करो, माइंड मैपिंग मारो, करेंगे आप. गॉट इट एवरीवन? वेरी गुड. अब आता हूँ एक दो तीन पॉइंट्स, उसके बाद मैं ख़त्म करूँगा. हम लोग पूरे बहुत स्मार्ट है, और हम लोग वी आर लिविंग इन द टेक्नोलॉजिकली सोफिस्टिकेटेड वर्ल्ड, वी आर वेरी स्मार्ट, यस और नो? और कोई भी टीचर असाइनमेंट दिए हम लोग परवाह नहीं करते. क्यों बोलो? वी आर वेरी स्मार्ट, पेरेंट्स आर वेरी स्मार्ट, वी यूज स्मार्टफोन्स, है ना? आपके बाजू वाले फ्रेंड्स बोलते टेंशन न कर ले, गूगल सर्च है ना, हमारी आदत पड़ गई. गूगल सर्च करते हम लोग, वी पुल आउट ब्यूटिफुल 3-4 वेबसाइट्स, वी कॉपी पेस्ट. क्या करते? कॉपी पेस्ट. थोड़े बच्चे बहुत होशियार है, कॉपी पेस्ट में भी पिक्चर्स ऐड करते, और अच्छा सुंदर बनाएंगे, खूबसूरत बनाएंगे, ब्यूटिफाई करेंगे, यस और नो? उसको लाके स्कूल में सबमिट करते असाइनमेंट, 20 पेजेस कॉपी पेस्ट असाइनमेंट, ब्यूटिफुली सबमिट करते, और आपके उस्ताद क्या बोलते? वाव यू डिड दिस. खत्म. इन्हों चढ़ गए चने के झाड़ पे.
अब बच्चा बोलता सर मैं करा सर, अगर मैं आपका लेक्चर होता मैं बोलता अच्छा है आई विल कीप नाउ यू एक्सप्लेन। तारे जमीन पे फिल्म देखे, दिन में तारे नजर आते क्यों बोलो? कॉपी पेस्ट, वी आर हैबिचुएटेड टू डू दिस कॉपी पेस्ट, वी डोंट रीड वी डोंट राइट। माय डियर चिल्ड्रन देयर इज अ ब्यूटीफुल से इफ यू आर गुड लिसनर यू आर गुड स्पीकर। हकीकत है हम सुनते भी नहीं और रीड राइट तो भूल जाओ। जब तक आप खुद नहीं लिखेंगे, खुद नोट्स नहीं बनाएंगे, जब तक आप इनडेप्थ एनालिसिस नहीं करेंगे, जब तक आप रीडिंग नहीं करेंगे, माय डियर चिल्ड्रन नथिंग विल स्टिक ऑन हियर, दिस विल बी एम्प्टी एम्प्टी ओनली। अगर यहां बढ़ाना है आपको रिसर्च करना है, रीड राइट करना है, माइंड मैपिंग करना है, करेंगे आप? ठीक है। एक सबसे बड़ा क्वेश्चन है, क्वेश्चन यह है कि वॉट इज द इंपॉर्टेंट वर्च्यू। वर्च्यू माने क्या है? वर्च्यू माने क्या है? हेलो, क्वालिटी, सलाहियत, स्किल, इंपॉर्टेंट वर्च्यू क्या है बोलो? इंपॉर्टेंट वर्च्यू क्या है? चाहे आप स्टूडेंट हो या टीचर हो या पेरेंट हो, व्हाट इज इंपॉर्टेंट वर्च्यू? नो आंसर? मैं ही आंसर दूं? हेलो, कम ऑन टॉक। जब तक आप बात नहीं करेंगे, इंटरेक्ट ही नहीं करेंगे, तो मैं अस्सलाम वालेकुम बोल के बैठ जाऊंगा, खत्म करूं, चलने रहो, कब तक? इंपॉर्टेंट वर्च्यू है पेशेंस। क्या? सबर, जो आज हमारे बच्चों में नहीं है। बच्चों में क्या, बड़ों में नहीं है। इंग्लिश में कहावत है, इफ यू डोंट हैव पेशेंस यू विल बिकम पेशेंट, है सही है? अब मेरे सामने ईरानी ताहिर फराज से बोले खान साहब चाय पियो, ईरानी ईरानी चाय रख दिए, मैं बोला मैं देखता हूँ सर, चाय पिया चाय पिया चाय पिया, टेस्ट आ गया मेरे को। हमारी हालत वैसी है, सबर क्या है मालूम है, लेकिन सबर के सूरतों को नहीं पहचाने, सबर कैसे अमल में लाना जिंदगी में नहीं मालूम। आज मैं आपको गिफ्ट देता हूं, ले लो आप। सबर की दो सूरतें हैं, पहली सूरत जो आप ना पसंद है उसको बर्दाश्त करना, वी कॉल टॉलरेंस, करते बर्दाश्त करते, नहीं नहीं अभी छोना। सबर की दूसरी सूरत जो पसंद है उसका इंतजार करना, परसेवरेंस। अब ये मत बोलो सर ऐसे बात नको करो, ऐसे बात नको करो। तो एक कहावत है हिंदी में, जिंदगी आसान नहीं होती, जिंदगी को आसान बनाया जाता है, थोड़ा बर्दाश्त करके, थोड़ा इंतजार करके, लेकिन बहुत कुछ नजरअंदाज करके। करते आप? नहीं करते? मैच कई को मैच मिला, इन्हें नजरअंदाज जरूरी है। तो ये पेशेंस आप में आना जरूरी है, आपको टाइम निकालना। आपको मैं थोड़े टिप्स दूंगा, यू नीड टू टेक टाइम आउट। क्या बोला मैं? टेक टाइम आउट। ये मत बोलो कि टाइम नहीं था मैं प्रिपेयर नहीं करा, किसी के लिए नहीं है टाइम। वक्त किसी के लिए नहीं रुकता, जो वक्त की कदर नहीं करा जमाना उसकी कदर नहीं करता। यू नीड टू टेक टाइम आउट, यू नीड टू डू योर हार्ड वर्क, प्रैक्टिस, मेक ए टाइम टेबल, घर में टाइम टेबल बनाओ, आज से प्रैक्टिस करो माइंड मैपिंग, रोज एक घंटा माइंड मैपिंग की दो आप, हर सब्जेक्ट हर चैप्टर्स पे माइंड मैपिंग करो, ट्रस्ट मी इट बी वेरी इजी फॉर यू, विल यू डू इट? मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहूंगा क्योंकि बहुत भी स्पीकर्स है अभी भी, इसके लिए मैं खत्म करूंगा। एक बहुत अच्छा मैसेज दे के मैं आपको खत्म करूंगा, ठीक है? तो मैसेज ये है कि डोंट थिंक दैट आई हैव एवरीथिंग, you will get into attitude problem. Don't think that I have nothing. You will demoralize yourself. Repeat karta hun. Don't think that I have everything. Don't think that I have nothing. Think that I have something by which I can achieve anything. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you very much, sir. That was really an inspiring speech. And on behalf of all the अभी सर ने जो मोटिवेशनल स्पीच आपको दी है उसका शुक्रिया अदा करने के लिए कुछ आशार से यूं कहूंगा, जो लोग इनकलाबी मिजाज रखते हैं वो ठोकरों में ताज रखते हैं, जिनको कल की फिक्र नहीं वो मुट्ठी में आज रखते हैं। जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें होती है कामयाबी जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। तो ये कोरोना का रोना धोना छोड़िए, सर की बातों को अच्छी तरह से पकड़िए, माइंड मैपिंग करिए और इंशाल्लाह ये हॉल में जितने बैठे हैं 10 out of 10 का एक्सपेक्टेशन करेंगे। कैन वी डू इट? श्योर? नाउ वी हैव अनदर ड्रास्टिक एंड रिनोन्ड स्पीकर अमोंग अस। आई वुड लाइक टू इनवाइट मिस्टर सैयद सादात, the director of scientific minds and a well known speaker would like to give tips on physics. So please welcome Mr. Sayyed Sadat. Thank you sultan sahab, mashallah bahut hi acche ashar ka intekhab kar rahe hain, kafi motivate ho rahe hain। तो अब मैं जो दावत ज़हमत दे रहा हूँ जनाब सैयद सादत साहब को, सादत साहब एक ऐसी हस्ती है हिंदुस्तान के नहीं बल्कि पूरे बैन अलाक़वामी सतह पर आप मशहूर और मारूफ नीट के ट्रेनर भी हैं, आईआईटी में आपके हज़ारों बच्चे आईआईटीज में हैं, ये आईआईटीज की बातें हो रही हैं, आईआईटीज इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजीज। और अल्हम्दुलिल्लाह इस साल जो मेडिकल एंट्रेंस हुआ था नीट का, तो आपके पास जो 57 स्टूडेंट्स थे जिसमें से माशाल्लाह से 30 स्टूडेंट्स को गवर्नमेंट सीट मिली है, सॉरी 27। और आपके जो स्टूडेंट्स हैं, मैं समझता हूँ कि जितने भी जो टॉप पुलिस ऑफिशियल्स हैं, डीआईजी, डीजीपी, कमिश्नर लेवल, ये जो है उनके स्टूडेंट्स को आप नारायणगढ़ में पढ़ाते थे, लेकिन वेरी रिसेंटली हैज स्टार्टेड इज ओन ऑर्गेनाइजेशन साइंटिफिक माइंड्स एट विजयनगर कॉलोनी और नारायणगढ़ पे है, और हज़ारों स्टूडेंट्स इनसे भरपूर फ़ायदा उठाए। और आज इनका एक स्टूडेंट है वो है तकरीबन 1000 करोड़ कंपनी का मालिक है, 1000 करोड़ का। और एक जो बच्ची है वो बच्ची का ताल्लुक आपके ताड़बन से है, वो बच्ची आपकी सरपरस्ती में पढ़ी और अमेरिका के एमआईटी में वहाँ पर एडमिशन मिला, वहाँ पर एजुकेशन कंप्लीट होने के बाद में आज माशाल्लाह नेदरलैंड में सेट है। ऐसे हज़ारों एग्जांपल्स है दैट वी आर वेरी लकी इनफ। माशाल्लाह इनकी सेहत ठीक भी नहीं रहने के बावजूद भी यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। आप तमाम स्टूडेंट से मैं गुजारिश करूँगा इनकी लंबे उम्र के लिए और सेहत के लिए, और तमाम जो टीम काम कर रही है यहाँ पर, बिकॉज दीज पीपल आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग लॉट, हम अपनी वक्त की ज़कात दे रहे हैं। सो इसके लिए भी आप ज़रूर इन तमाम हजरात के लिए भी आप दुआ करें। ओवर टू सादत साहब। जनाब फारूक साहब, खलील रहमान साहब, ताहिर भाई और अदर मेम्बर्स ऑन द डायस, स्टूडेंट्स, टीचर्स एंड पेरेंट्स, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं टॉक एकदम एक जनरल रखूँगा। मैं ये यकीन उम्मीद रखता हूँ, यकीन भी है मेरे को कि इससे आपको फ़ायदा हो, आपके एग्ज़ाम्स अच्छे जाएं। तो मैं एक जनरल टॉक देना चाहूँगा। मैं कुछ एग्ज़ाम्पल्स देना शुरू करूँगा मिसालों से कि भाई
कैसा स्टूडेंट कामयाब होता। स्टूडेंट को कामयाब होना है तो उसके अंदर क्या क्वालिटीज़ की ज़रूरत है, हम वहाँ से शुरू करेंगे। तो मैं सीधा सीधा एक मिसाल देना शुरू करूँगा कुछ कामयाब बच्चों की। 1999 में मैं एबिट्स पे सुबह 6 बजे से 8 बजे तक फाउंडेशन IIT पढ़ाता था, IIT के बच्चों के लिए, 9th और 10th के बच्चों को पढ़ाता था। एक स्टूडेंट 9th क्लास का, वो गंडीपेट से 10 किलोमीटर दूर उसका मकान था, गंडीपेट से 10 किलोमीटर दूर। सुबह 6 बजे हैबिट्स पे उन्हें टाइम पे आ जाता था, क्लास हो जाती थी 8 बजे। एक दिन उन्हें आके बोला मेरे को, सर बाकी सारे तुलबा जो है जनरली हैदराबाद के थे, आसपास के थे, सर सर सुबह में ज़रा 5:30 बजे शुरू करो ना क्लास, मॉर्निंग ज़रा जल्दी करो, 5:30 से 7:30 को छोड़ दो, बोला उन्हें। बोला बेटे तुम उतने दूर से आते ना कैसा, तो नहीं सर मसला यह है कि सुबह में आने का प्रॉब्लम नहीं है, घर पे मेरे को 3 बजे 4 बजे बोलते, 3 बजे बोलते भी पापा उठा लेते, लाके छोड़ देते पापा, पापा उसके बाद जॉब को चले जाते और लौट वापसी में ना मेरे को बस से जाना पड़ता, यहाँ से गंडीपेट वहाँ से दूसरी बस लेके स्कूल जाना पड़ता मेरे गाँव, और मैं टाइम पर स्कूल नहीं पहुँच सक रहा हूँ, वापस 9 बजे तक स्कूल नहीं पहुँच सक रहा हूँ, तो मेरे को ज़रा जल्दी छोड़ दिए, 5:30 से बोलते भी मैं आ जाता हूँ, लेकिन जल्दी छोड़ दिए तो मैं ज़रा स्कूल को टाइम पे पहुंच जाता हूँ। तो मैं हमारे बाकी के बच्चों को आगे क्लास में पूछा, क्या अपन क्लास कल से 5:30 बजे मॉर्निंग में रखेंगे क्या? तो पूरे बच्चे तकरीबन, नहीं सर उतने सुबह नहीं होता। क्यों नहीं होता? घर करीब है ना इसलिए नहीं होता। वो बच्चा उतने दूर से, गंडीपेट से 10 किलोमीटर दूर, और यकीन मानिए अल्लाह ताला मेहनत ज़ाया नहीं करता, और वो लड़के को बिलो 100 IIT रैंक आया ऑल इंडिया, वहाँ से आगे पढ़ा। और मिसालें देना बाकी है। और एक लड़का जिसका नाम विघ्नेश है, एक 4 दिन पहले उसका मैसेज आया मेरे को, USA में यूनिवर्सिटी को अप्लाई करा, सो वो अप्लीकेशन भेजा मेरे को प्रोफार्मा। तो विघ्नेश जो है कोयम्बतूर में रहता, कोयम्बतूर यहाँ से 1024 किलोमीटर दूर, हैदराबाद वो लोग आए थे एक ट्रिप के लिए कि भाई यहाँ पे IIT की पढ़ाई होती तो चलो देख के आएंगे बोल के यहाँ पे शॉप्स में बुक्स खरीदने करने आए थे, मदर फादर एंड बच्चा, 7th में था वो लड़का, ये 2011 की बात है। तो वहाँ पे मेरा एक लेक्चर था नल्लाकुंटा में, एस्ट्रोनॉमी ओलंपियाड के 50 बच्चे अपने आंध्रा तेलंगाना एक थे जब, तो आंध्र प्रदेश के मतलब आंध्रा तेलंगाना मिला के 50 स्टूडेंट्स लेवल 2 के लिए सेलेक्ट हुए थे, जो IIT मद्रास में ट्रेनिंग हासिल करके 1 वीक के यहाँ आए हुए थे। तो उनको मेरा 1 डे का वर्कशॉप था नल्लाकुंटा में, तो ये पेरेंट्स देखे कि मेरा वहाँ वर्कशॉप हो रहा, तो वो लोग भी परमिशन लेके 1 दिन बैठ गए क्लास में। तो वो क्लास के बाद वो फादर मदर को वो लेक्चर काफ़ी पसंद आया, फिजिक्स पढ़ा रहा था मैं एस्ट्रोनॉमी फॉर सेकेंड लेवल ओलंपियाड, तो वो बच्चा 7th में था। तो माँ बाप बोले कि सर हम आपके पास फिजिक्स पढ़ना चाह रहे, तो बच्चा कहाँ रहता 1024 किलोमीटर दूर, तो जब इंटरनेट था लेकिन इतना पावरफुल तो था नहीं, तो वो हर 2 महीने में या 3 महीने में मेरे से अपॉइंटमेंट लेते थे, 2 दिन का, 2 दिन टाइम लेते थे, सर 2 दिन में हमको खाली 4-4 घंटे दो, 4 आवर पर डे 2 डेज। तो पहले फ़ोन कर लेते थे 15-20 दिन पहले, सर कौन से 2 दिन फ्री है आप, हम अपने हिसाब से टिकट बुक कर लेते, टिकट बुक करके मदर फादर और बेटा आके होटल में रहते थे और मेरे पास आके फिजिक्स पढ़ते थे, बुक्स कौन से क्या नहीं, 3 घंटा बच्चा पढ़ लेके चले आता था, फिर मदर